दादी ये लो खांसी की दवाई खा लो। मुझे नहीं खानी है, ये दवाई बहुत कड़वी है। चिंटू इधर आओ। चिंटू दादी के लिए कुछ करना पड़ेगा। चलो दादी को सरप्राइज देते हैं। सबसे पहले इन पेड़ों से सभी फलों को तोड़ लेते हैं। अब इनसे दवाई बनाएंगे। चलो सारे फल तोड़ लिए। अब इनको पानी में डालकर अच्छे से धो लेते हैं। अब इसका छिलका उतार लेते हैं और इन पत्तों को काट कर पका लेता हूँ। चलो मैं इन सबको एक जगह मिक्स कर लेती हूँ और इसके अंदर थोड़ा पानी डालकर इसे बंद कर दूंगी। चलो बस अब दादी की खांसी की दवाई बनने ही वाली है। अब इन सबको अच्छे से पका लेता हूँ। चिंटू ये लोग हमारी वीडियो को लाइक नहीं करते हैं। चिंकी जो अच्छे लोग होते हैं वो बिना बोले ही लाइक कर देते हैं। चलो फाइनली हमने दादी के लिए खांसी की दवाई बना दी। अब इसे दादी के पास लेकर चलते हैं। दादी हम लोग आ गए। दादी ये लीजिए, इसे पी लीजिए, आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। शुक्रिया बच्चों।